कूलिंग इसकी ये देखिए कितनी फास्ट कूलिंग हो रही है। देख रहे हो आप कितनी तेज़ कूलिंग कर रहा है, क्या इतने में आइस गिर रही है। बस इसका कंप्रेशर बदलवाने की यही वजह है कि इसका साउंड नहीं बंद हो रहा, इसमें से वाटर चलने की सी आवाज़ आ रही है जैसे पानी की, और रात में बहुत डिस्टर्ब करता है, साइलेंट होता है सब कुछ। आवाज़ अभी भी आ रही है। इसमें काफ़ी माशाल्लाह कूलिंग बहुत अच्छी हो रही है। अब देखिए इंशाल्लाह कूलिंग फ्री इसका कंप्रेशर बदलने के बाद और अच्छी हो जाती है। क्या क्या है ये तो पता नहीं, मगर वो कंपनी के जो आए थे वो बोल रहे थे कंप्रेशर बदलना है इसका, क्योंकि एक पाइप है वो शायद सप्लाई दिक्कत कर रहा है, पतला सा पाइप बता रहे थे कोई। तो देखिए कितनी कूलिंग हो जाती है इससे। सैमसंग की बढ़िया फ्रिज क्वालिटी यही है, डबल डोर के अंदर।